हेलो गाइस, जो आप सब देख सकते हैं यहाँ पर न्यू सेटअप ग्रैंड प्राइस ट्रॉपिकल पार्ट M887 आ चुकी है। प्लस डैमेज प्लस एक्यूरेसी माइनस रेंज। तो हम अपने इस इवेंट को ओपन करते देखते हैं क्या होता है। तो गाइस आप सब देख सकते हैं पहली स्पिन 29 डायमंड की है। हम एक स्पिन 29 डायमंड की मारते हैं, क्या होता है देखते हैं। ओ भाई, मुझे क्यूपिड स्कार का बॉक्स दे दिया है। अब हम 10 डायमंड से वो अनलॉक करेंगे। अनलॉक हो गया है। अब हम 99 डायमंड की स्पिन है, 99 डायमंड की स्पिन मारते हैं, देखते हैं क्या मिलता है। ओ भाई, रोबो का स्किन दिया है मुझको। अब सेटअप थर्ड यानी 30 डायमंड से अनलॉक किया और 299 की स्पिन आई है। ओ भाई, 290 हमको डबल बैरल चाहिए कि कोई और नहीं। ओ यार, ठीक है, चलो कोई बात नहीं, डबल बैरल दे दो यार। ओ लड़के का बंडल, क्या। हेलो गाइस, आप देख सकते हैं मुझे डबल बैरल मिल ही चुका है आखिरकार। हम आपको इसे लॉबी में बता देते हैं। ये लेजेंडरी गन है, ये हाथ में भी आता है। तो गाइस आप सब देख सकते हैं जो शो रॉबिंग का ऑप्शन है इसमें, बढ़िया वाला गन है। पहले भी आया था ये इवेंट, मतलब अलग इवेंट आया था, मुझसे छूट गई थी। तो ऐसे ही वीडियो की जानकारी के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन बटन ऑन करिए, जिससे आपको हर नोटिफिकेशन मिलता रहे और हमारा नए वीडियो आप तक पहुंच पाए। हेलो गाइस, जो आप सब देख सकते हैं यहाँ पर न्यू सेटअप ग्रैंड प्राइस ट्रॉपिकल